नमस्कार दोस्तों, गोहिल सोइंग मशीन की यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम आपको ब्रदर JA14000 में दाती की सर्विस कैसे करते हैं हम बताएंगे। अगर आपका कपड़ा सही तरीके से खींच ना रहा हो तो आपको उसके अंदर जमी हुई जो कचरे हैं वो निकालना पड़ेगा। तो अब हम आपको ये कैसे सर्विस करनी है वो बताएंगे। सबसे पहले आप ये फूट निकाल दीजिए। अब आप प्लेट को खोल दीजिए, 2 स्क्रू जो है उससे। अब आप प्लेट को ये उठा लीजिए। ये आप देख सकते हैं दाती के पास कितना कचरा जमा हुआ है। देखिए, अब आप इसको सही साफ कर लीजिए। ये देखिए, इसके अंदर आपके धागे की और छोटी छोटी धूल अंदर जमा हो जाती है। उसकी वजह से आपकी दाती सही मूवमेंट नहीं कर पाती है और कपड़ा सही खींच ना पाएगी। अब हम आपको ये शटल के नीचे भी कचरा जो होगा तो वो भी साफ़ कर लीजिए। इसके लिए आपको शटल ऐसे खोलना है। ये देखिए, शटल में भी काफ़ी कचरा बैठा हुआ है, वो भी हम साफ़ कर लेंगे। ये आपको ये रोज़ मेंटेन करना ज़रूरी है, नहीं तो आपका मशीन सही वर्क नहीं करेगा। इसको आप सही ढंग से साफ कर लीजिए। दाती के आजू बाजू भी आप उसको पूरा कचरा निकाल दीजिए, जिससे आपके कपड़ा सही दाती खींच पाए। और वापस वो प्लेट को पहले बॉबिन केस लगा दीजिए। ये ब्रदर की कोई भी मशीन में सेम आएगा। ब्रदर कोई भी मशीन हो, आपकी JA20 हो, 1400 हो, 3750 हो, या कोई भी मशीन हो आपकी, सबकी ये मैकेनिज़्म सेम आती है। आप ये वीडियो देख के कोई भी मशीन को आप सर्विस कर सकते हो। ये हमने बॉबिन केस बिठा दी हुई है। अब उसमें हम बॉबिन बिठा देंगे। अब इसके ऊपर हम प्लेट वापस लगा देंगे। अब उसके स्क्रू टाइट कर देंगे।
इसको आप अगर तकलीफ़ होती हो तो आप 1 रुपये के सिक्के से भी उसको स्क्रू टाइट कर सकते हो। इसके लिए आपको कहीं पे भी स्क्रू ड्राइवर ढूंढने जाने की ज़रूरत नहीं है। अब आप वापस पैर फिट कर दीजिए। अब आप इसको चला के देख लीजिए। पहले जो आपका कपड़ा सही खींच नहीं रहा था वो अभी आपको कंप्लीट वो वर्किंग करने लगेगा। ये देखिए आपका मशीन कंप्लीट वर्क करने लगा। तो अगर आप उसको महीने में 1 आध बार ऐसा सर्विस कर दोगे तो आपके मशीन में ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपको हम सिलाई करके भी बता देते हैं। ये आप देख सकते हो सिलाई कंप्लीट परफेक्ट आपकी आ रही। हमारे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे हम आपके लिए सर्विस के काफ़ी और वीडियो बना पाएँ। धन्यवाद।